अस्सलामुअलैकुम दोस्तों ये वॉशिंग मशीन आई थी पैनासोनिक की 8 kg वाली। तो ये E10 का एरर दे रही थी, ये पानी नहीं दे रही। इसका इनलेट वाल ये वाला ख़राब था, ये मैंने बदल दिया दूसरी मशीन का। अभी ये पानी ले रही है और चल भी रही है। इसका पार्ट दूर हो गया है अभी ज़्यादा। ये देखें अभी घसीन शुरू कर दिया इसमें, ये देखें ज़्यादा। फाल्ट जानने के लिए मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, फॉलो करें और बेल आइकॉन के बटन को दबाएं और वीडियो को ज़्यादा लाइक करें, शेयर किया करें और देखा करें। ये देखें ये मेरी वर्कशॉप है। इंशाल्लाह सारे दोस्त आप जुड़े रहिए साथ साथ।